जॉय क्या खा रहे हो बेटे? शिवू जॉय क्या खा रहा है? जॉय ग्रास खा रहा है? विच वन? ओके गिव। जॉय आप ग्रास खाते हो क्या? मेरे बच्चे चलो गुड है, ग्रास ही खाता है एटलीस्ट, नॉट लाइक अदर बॉय। हाँ चल खा लो खा लो। शिवू क्या ला ला के दे रहे बच्चे जॉय को? जॉय दीदी कुछ ला रही है आपके लिए। बस बिट्टू बस, उसको मत दो इतना, वो उसको अच्छा लग रहा है, वो खाई जा रहा है। That's my tiger. ये ले जा। ना खाएगा बस के सैर करे। ये ले जा। नहीं, इसको मैं डोंकी ना दिया डोंकी। No बेटो।